वेलकम है आपका मथुरा एंड स्वालिया गोट फार्म। और हमारी इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखें। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि आप सबसे पहले वीडियो देख सकें हमारे यूट्यूब चैनल की। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो किस टॉपिक पर है? आज की वीडियो है मथुरा एंड गोट फार्म ट्रेनिंग। ये ट्रेनिंग मथुरा में है। अकमल भाई और इकबाल भाई आपको दिला रहे हैं और ये कुछ साइंटिस्ट हैं जो आपको ट्रेनिंग देंगे। 3 दिन की ये ट्रेनिंग होगी और 3 दिन में आपको ये ट्रेनिंग लेनी होगी, जिसमें कि आपको बहुत बहुत फ़ायदा है। मैं आपको ये आगे बताऊंगा कि आपको क्या क्या फ़ायदा है ट्रेनिंग से। तो इससे पहले आपसे हम कुछ सवाल पूछेंगे। क्या आप फार्मर हैं? क्या आप फार्मिंग करना चाहते हो? क्या आप कर चुके हो? हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आप फार्मिंग करना चाहते हो तो आपके लिए ट्रेनिंग सबसे अच्छी है। जो भाई फार्मिंग के बारे में नहीं जानते हैं वो क्या है, किसी से भी माल ले सकते हैं। होता क्या है, ब्रीडिंग आप लेते हो, आपको नस्ल के बारे में पहले तो ये पता नहीं है क्या ये नस्ल कैसी है और ये नस्ल कितना वेट करेगी और इसका रेट क्या आएगा, तो आपको ये नहीं मालूम होता। दूसरी बात कि हर ब्रीड में कौन कौन सी बीमारी होती हैं उसके बारे में अगर आप उसको ट्रीटमेंट करना सीख जाओगे, कोई भी मेडिसिन आप करना सीख जाओगे तो उससे क्या आपको बहुत फ़ायदा है। आपके जो ब्रीडिंग है वो कम बीमार होगी और अच्छा ग्रो करेगी वेट। तो होता क्या है, हम कुछ नहीं जानते हैं तो हम क्या 10 बकरियों से स्टार्ट करते हैं और हम लेते हैं 51 बकरी, और वो 51 बकरी कुछ दिन में बीमार हो जाती हैं। हम क्या समझते हैं, किसी को बुला लेते हैं कि आसपास से कि इसको क्या हो गया, मध्य में निकाल देते हैं कि भाई इसको ले जा। तो मेरी तो यही राय है, आपको ट्रेनिंग सबसे पहले लें और ये आपको अच्छी ट्रेनिंग देंगे। और आप कहीं से भी ट्रेनिंग लें तो आप कुछ जानकारी ज़रूर लें अगर आप फार्मिंग करना चाहते हैं और आप फार्मर हैं तो आपके लिए एक अच्छी सूचना। अगर आप फार्मर हैं तो आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा ट्रेनिंग में। 3 दिन की ट्रेनिंग होगी जिसमें कि लास्ट में आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा जिसमें कि मान्यता प्राप्त होगा। 3 दिन का ये ट्रेनिंग होगी, उसमें खाना पीना रहना सारा इंतजाम किया गया है। साइंटिस्ट लोग भी आए हैं जो आपको 3 दिन में सारी जानकारियाँ देंगे, पीपीआर के बारे में बताएंगे। और अगर आप फार्मिंग कर चुके हो तो आपके लिए आसान होगा। तो आप अगर ज़्यादा फार्मिंग आप अपने ब्रीड रखना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको ट्रेनिंग ज़रूर लें। और भाइयों हमारा यही कहना है कि जो भी फार्मर हैं, जो कर चुके हैं या करना चाहते हैं, इस वीडियो को ज़रूर देखें। ये ट्रेनिंग के बारे में कुछ जानकारी है और ये ट्रेनिंग स्टार्ट होने वाली है। तो इसके लिए आप जानकारी लेना चाहते हैं ट्रेनिंग कब होगी, हमें क्या करना होगा, हम ट्रेनिंग के लिए कैसे आएँ, ट्रेनिंग के लिए क्या करें, पूरी जानकारी के लिए आप हमारे इस नंबर पर कांटेक्ट करें। आपको नंबर दिया जा रहा है स्क्रीनशॉट पर। तो ये हमारे अकमल भाई और इकबाल भाई इस फार्म के ओनर है, ये इनका नंबर है, इनसे आप बात करें। ये आपको पूरी जानकारी, पूरी डिटेल बता देंगे आपको क्या करना होगा और ट्रेनिंग के लिए कब आना होगा, सारी जानकारी आपको ज़रूर दे देंगे। और आपको कुछ जानकारी और चाहिए तो हमें कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। और आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए आप कमेंट करके हमें बताइए, हम उस वीडियो को उस टॉपिक पर लाने की कोशिश करेंगे। कोशिश क्या, हम लाएंगे उस टॉपिक पर वीडियो। तो हमारा चैनल स्वालिया हेल्थ फार्मिंग सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो मिलते हैं अगले टॉपिक पर, अपनी राय ज़रूर दें कमेंट पर। वॉचिंग द वीडियो।